हाय फ्रेंड्स, आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं डॉक्टर सुबोधचंद्र सिंह को जीएसएमपी क्लिनिक एंड न्यूज चैनल के अंतर्गत एमडीआर यानी मल्टी ड्रग रेजिस्टेंस यानी टीबी की तमाम तरह की जो दवा है आपके शरीर पर रजिस्ट कर जाए, यानी आपको क्षय रोग हो गया है और आप लंबे समय तक टीबी की दवा आपने प्रयोग किया है, उसमें रिफाम्सिन है। रिफाम्सिन के अतिरिक्त कई दवाइयाँ भी आपको चलानी पड़ी है, यानी इथाम्ब्यूटोल भी आपको चला है और कई आपको इंजेक्शन भी ले लिए हैं और कई तरह का एंटीबायोटिक का भी प्रयोग कर लिए हैं। उसके बाद भी आपको स्ट्रेप्टोमाइसिन सभी का आपने प्रयोग कर लिया है, इसका कोर्स भी आपने कर लिया है। उसके बाद भी आपका टीबी यानी क्षय रोग ठीक नहीं हो रहा है, तो इसका समाधान है होम्योपैथिक चिकित्सा में, यानी होम्योपैथिक चिकित्सा इसमें आप ले सकते हैं। पुराना से पुराना यदि आपको खांसी रहता है, ये बुखार रहता है या आपको छाती के अतिरिक्त यानी फेफड़े के अतिरिक्त भी कई प्रकार के टीबी को भी समाप्त करने में होम्योपैथिक दवा काफ़ी कारगर है। इसमें आपको एक विशेष प्रकार का साउंड आता है, हमेशा आपको छाती में चोय चोय घर घर का आपको यदि साउंड आते रहते हैं, हमेशा कफ बन रहा है, कफ बनना रुक नहीं रहा है, गला बिल्कुल बैठ गया है, वजन काफ़ी कम हो गया है और पेट का भी यदि साथ में पेट का भी टीबी है और पेट का भी एमडीआर होता है, यदि पेट का टीबी यदि आपको हो गया है और यह दवा काम नहीं कर रहा है, टीबी कई प्रकार का होता है, चमड़े का भी टीबी होता है, आपको फेफड़े का टीबी होता है, बोन का टीबी होता है, आंत का टीबी होता है, यानी टीबी का कई प्रकार हो सकता है। तो सभी में यदि एमडीआर हुआ है यानी कोई भी दवा आपको काम नहीं आ रहा है यानी काम नहीं कर रहा है, तो आपको क्या करें? यदि लंबे समय से आपका खांसी बुखार रह रहा है और साउंड बिल्कुल बैठ गया है, तो होम्योपैथिक दवा इसमें बिल्कुल कारगर है। हमने देखा है एक केस है जो कि 2 साल में जो एमडीआर टीबी ठीक नहीं हुआ, होम्योपैथिक दवा 1 महीना लेने के बाद में वो बिल्कुल समाप्त हो गया। उनके डायरी में लिखा हुआ है, थोड़ा सा हमें उनको देखना पड़ेगा। एमडीआर का जब मरीज हमें कंसल्ट करते हैं, जो फ़ोन करते हैं, तो इसके बारे में हम थोड़ा जानकारी देते हैं। निराश हो चुके हैं, हताश हो चुके हैं और फेफड़े का टीबी हो या आंत का या चमड़े का या अन्य कोई टीबी है और उसमें मल्टी ड्रग रेजिस्टेंस हो गया है, कोई भी दवा काम नहीं कर रहा है, तो आपको होम्योपैथिक दवा का ऑप्शन जरूर चुननी चाहिए। यदि आप एमडीआर आपको हुआ है और इसमें चाहते हैं आप होम्योपैथिक सलाह लेना, तो हमारा व्हाट्सएप नंबर है 9801757533 यानी 980 1757 533 पर आप राय ले सकते हैं। ये बच्चे को भी हो सकता है, जवान को भी हो सकता है, बूढ़े को भी हो सकता है। यानी टीबी का खास पहचान है, आपका अक्सर पेट खराब रहेगा, सुबह के समय में दस्त आपको बहुत ज़्यादा आएगा, यानी मॉर्निंग डायरिया आपको हो सकता है। मॉर्निंग डायरिया इज कॉल्ड ट्यूबरकुलोसिस, अथवा आपको पेट जो होता है काफ़ी कॉन्स्टिपेशन होगा, आपको पैखाना जल्दी होगा नहीं, भूख की कमी और वज़न बहुत जल्दी गिरते जाना, बुखार रह भी सकता है, नहीं भी रह सकता है। पेट के टीबी में कई लोगों का भूख बहुत ज़्यादा लगता है लेकिन खाना को पचा नहीं सकते हैं। तमाम तरह के दुनिया में यदि आप दवा ले रहे हैं, यदि ठीक नहीं हो रहा है, तो टीबी यानी क्षय रोग पर जरूर विचार करनी चाहिए। टीबी शरीर में किसी भी भाग का क्यों ना हो, होम्योपैथिक दवा से जरूर ठीक हो जाता है। खास बात यह है
आपके लक्षण के अनुसार ही टीबी की दवा चलता है। खांसते खांसते आप बिल्कुल खांसते खांसते बिछावन पकड़ ले रहे हैं और खांसी इतना ज़्यादा आ रहा है कि अगर इस गांव में अगर अपने गांव में मरीज यदि है और खांस रहा है तो दूसरे गांव के मरीजों को यदि खांसी दिखाई दे तो टीबी की आपको बीमारी समझनी चाहिए। टीबी में मरीज का अक्सर शरीर और चेहरे का रंग थोड़ा थोड़ा काला पड़ने लगता है, वजन काफ़ी गिर सकता है। यदि वजन आपका बहुत ज़्यादा यानी 5 केजी, 10 केजी, 15 केजी, 20 केजी तक वजन लगातार घटते जा रहा है, भूख धीरे धीरे कम होते जा रहा है, हल्का बुखार जैसे मन रहा है, तो आपको टीबी की शिकायत हो सकती है। टीबी को बिल्कुल जड़ से समाप्त किया जा सकता है होम्योपैथिक चिकित्सा द्वारा। यदि आपका टीबी कहीं से भी आप दिखाए हैं और आप टीबी की दवा लेते लेते थक हार गए हैं, बहुत तरह का आप दवा ले लिए हैं और शरीर में काफ़ी कमजोरी बना रह रहा है, भूख खत्म हो गया है और शरीर आपको छाती में चोई चोई की आवाज़ आती है, तो ये टीबी हो सकता है। बच्चे सबका भी टीबी में होम्योपैथिक दवा बहुत कारगर है। यदि बच्चा आपका टेढ़ा चलने लगे, बैंड हो जाए, वो आपको छाती झुका ले जा दे और बाएं या दाएं साइड से यदि वो टेढ़ा होकर चलने लगे तो समझनी चाहिए कि बच्चे को टीबी हो गया है। और टीबी में खांसी बहुत ज़्यादा आए और कोई भी दवा काम नहीं करे और दर्द पीड़ा इसमें नहीं रहता है और बुखार इसमें बहुत कम धीरे धीरे रहता है, किसी किसी को ही ज़्यादा रह सकता है। तो टीबी में सूजन भी आ जाता है, चेहरे में सूजन आ सकता है, पैर में भी हल्का सूजन आ सकता है। तो टीबी यदि आपको हो गया है तो आप बताएंगे क्या क्या दिक्कत है। इसमें आप टीबी का जांच करा सकते हैं, टीबी गोल्ड का आप जांच करा सकते हैं और इसमें TCDCESR कराना जरूरी है। ESR का बढ़ा होना कई बीमारी का प्रतीक होता है, लेकिन टीबी में भी यदि ESR बढ़ा है तो इसमें आपको टीबी होने की संभावना रहती है। खास करके स्टेथोस्कोप से यानी स्टेथोस्कोप से आपको ये छाती पर लगाकर ये आपको साउंड देखा जाएगा तो खास करके इसमें चोई चोई का आवाज़ आता है। चोई चोई का ये आवाज़ आएगा तो आपको ये चोई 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 ये स्टेथोस्कोप प्रयोग करने पर चोई चोई का आपको आवाज़ आता है। तो टीबी में बहुत ज़्यादा वजन घट गया है, लीन थीन हो गए हैं, खांसी हमेशा बना रह रहा है, हमेशा मुंह से थूक आता है, हमेशा थूकने का मन करता है, हमेशा उल्टी जैसा मन करता है, आपको पेट हमेशा खराब रहता है, तो आपको टीबी की शिकायत हो सकती है। तो आज के खास वीडियो में इतना ही। यदि आपको टीबी संबंधी कोई भी जानकारी लेनी है तो व्हाट्सएप नंबर हमारा 9807575533 पर आप राय ले सकते हैं। आप इस पर निश्चिंत रहिए, आपका किसी भी प्रकार का टीबी क्यों ना हो जरूर ठीक हो जाएगा। जय हिंद, जय भारत।